गोलगप्पे में जो मटेरियल है वो होता है खट्टा पानी, मीठा पानी और दही भल्ले। तो अभी हम इन गोलगप्पों में जो है वो दही भल्ले भरेंगे। और अर्शिया आपको नजर तो आ रही होगी बट अर्शिया इस चैलेंज में नहीं है। कोमल और मैं ये चैलेंज करेंगे क्योंकि अर्शिया हर चैलेंज में आती है और बहुत सारे कुछ खाती है। इस चैलेंज में अर्शिया को हम गोलगप्पे नहीं देंगे। ओके ठीक है? नहीं, आप अभी वहाँ साइड पे बैठो, आप देखो कि हम गोलगप्पे कैसे खाते हैं, ठीक है ना? चलो ठीक है, लेकिन कुछ खराब नहीं बना। तो अब हम लोग इसमें जो है वो गोलगप्पे में दही भल्ले भरते हैं। तो पहले मैं भर लेती हूँ, ठीक है? तो अर्शिया थोड़ा पीछे में बैठो, पहले मैं भरती हूँ। और मुझे गोलगप्पे बहुत पसंद है। आपको भी पसंद है? खाती हूँ गोलगप्पे पर आपको मिलेंगे, पर आपको देंगे नहीं। आप बहुत खाती हो ना गोलगप्पे, आप नहीं देंगे। आपने खाया है ना? खाती हो? आपको नहीं इस दफा देंगे आपको, ठीक है? एक कहीं पेट में ही ना दर्द हो। अच्छा अरे वो कैसे देंगे? तो मैं जब तक तुम अपने गोलगप्पे में जो है वो होल कर लो, तो अब ये जो है वो थोड़ा सा फूट गया है। उसने तो पहले ही कह दिया कि मेरा है। चलो मेरे तो गाइस सारे गोलगप्पे जो है मैंने तो भर लिया। तो अभी जब तक कोमल भर लिया तब तक मैं अपने जो है इस कटोरी में डाल देती हूँ खट्टा पानी, ठीक है? और मुझे इतना पसंद है गोलगप्पे, तो मुझे थोड़े कम पसंद है, बट मुझे इसका खट्टा पानी गोलगप्पे तो गोलगप्पे में कम खाती हूँ, खट्टा पानी कम खाया आपने। विशा नो चीटिंग। कोमल इज विनर। आपने इसको कम खट्टा डाल के दिया था। अच्छा बुराई ना डालने मैंने दिया था। नहीं तुम्हारा था ना, मेरा तो कितना तो वो थोड़ा सा दिया था ना।
खा रही हूँ और मैंने से ये भी खाया नहीं किया, हालांकि छोटे छोटे तरह के फिर भी मैंने मतलब कि खाया ही नहीं किया। और कोमल ने खा लिया और चॉकलेट कैसे तक कोमल जीत गई थी।